खराटे मारना, इसकी इंग्लिश क्या होगी? खराटे मारने की इंग्लिश है सिनोर, SNORE। सिनोर मतलब खराटे मारना, मतलब नींद में जो आप आवाज़ निकालते हैं इसको बोलते हैं खराटे मारना। इसकी इंग्लिश आपने सीख ली और इसकी इंग्लिश मीनिंग होगी सिनोर की ब्रीथ नॉइजली ड्यूरिंग स्लीप, मतलब सोने के दौरान आवाज़ निकालना, जिसे हम बोलते हैं खराटे मारना। और इसका सेंटेंस आप ऐसे बना सकते हैं, डू यू सिनोर वाइल स्लीप? क्या सोने के दौरान आप खराटे मारते हैं?